अस्सलाम वालेकुम। आज आप लोगों को मैं सिखाऊंगा कि अगर आपके सिस्टम के अंदर कुछ छोटा मोटा मसला हो, जैसे कि एक 5 बीप्स एरर आता है, यानी 5 दफ़ा बीप कंटिन्यूसली आती है, सिमल्टेनियसली जिसे कहती हैं, यानी एक के बाद दूसरी, दूसरी के बाद तीसरी, तीसरी के बाद चौथी, चौथी के बाद पाँचवीं बीप होती है और फिर 1 सेकंड के लिए सिस्टम आपका रुक जाता है, दोबारा फिर वही 5 बीप्स रिपीट करता है और सिस्टम ऑन नहीं होता। 2-3 मसाइल हैं और उनका आज सोल्यूशन मैं आप लोगों को बताऊंगा। पहले मसाइल सुन लें, है क्या चीज़। सबसे पहला तो एक आपका सिस्टम ऑन नहीं होता, जो फ्रंट के ऊपर इंडिकेटर लाइट्स हैं उनमें से एक लाइट, अब आप पावर की प्रेस करते जाते हैं तो एक लाइट रेड कलर की हो जाती है और वो बीप के साथ ब्लिंक करती है, 5 दफ़ा वो ब्लिंक करती है। उसके बाद फिर रुक जाती है 1 सेकंड के लिए, फिर दोबारा वही सेम बार बार यही सीन चलता रहता है। और दूसरा आपके पास कि चेक वीडियो केबल, यानी वीजीए केबल चेक करें, स्क्रीन के ऊपर डिस्प्ले ना आना या ख़ुद ही कंप्यूटर रीस्टार्ट होते रहना, यानी अब ये 2-3 मसाइल हैं। इन सब का एक ही सलूशन है। एक तो अपने सिस्टम को आप वॉश करें। वॉश करने से मुराद ये कि पेट्रोल या थिनर के साथ इसके अंदर पेट्रोल है, आप पेट्रोल से बेशक आप वॉश करें अपने सिस्टम को, और या फिर आप उसे थिनर के साथ किसी भी बाज़ार से आप, यानी किसी भी शॉप से आपको मिल जाएगा, बेशक आप वो मोबाइल एसेसरीज़ वाले क्यों ना हो, वहाँ से आपको वो मिल जाएगा, थिनर या फिर पेट्रोल। चूँकि पेट्रोल हर घर में मौजूद होता है तो आप वहाँ से इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। तो सबसे पहले तो आपने अपने सिस्टम के केस को खोलना है। खोलने के बाद आपको ये नज़र आ रही हैं, ये स्लॉट्स होती हैं, ये 4 स्लॉट्स हैं, 1 2 3 4। इनके ऊपर ये रैम्स लगी हुई हैं। अगर इसमें केबल को उतार दूं तो यहाँ पे आपको ये 4 स्लॉट्स नज़र आ रही हैं जिनमें ये 2 रैम्स लगी हुई हैं। अब अगर आपका सिस्टम रेड लाइट के साथ बीप, यानी बीप और रेड लाइट के साथ अगर आपका सिस्टम ऑन नहीं हो रहा और आपको एरर दे रहा है, आपने बीप्स काउंट करनी है। काउंट करने के बाद आपने उस एरर को गूगल करना होता है। दूसरा तरीकाकार ये होता है कि आप सिस्टम को खोलें, पावर अनप्लग करें। अनप्लग करने के बाद आपने इस रैम को उतारना। उतारने का तरीकाकार ये होता है कि इस लॉक को पीछे करना होता है। इस तरह पीछे करने के बाद यहाँ से भी इसे हटाना है। हटाने के बाद रैम खुद ब खुद थोड़ी सी उठ जाएगी। उठने के बाद आपने इसे निकाल लेनी है। निकालने के बाद एक तो आपने इसके ये गोल्डन टर्मिनल को वॉश करना होता है, और दूसरा आपने क्या करना है कि जहाँ पे ये लगती है उस स्लॉट को भी आपने साफ़ करना होता है। 2 चीज़ें आपने साफ़ करनी है, एक तो ये रैम का ये गोल्डन टर्मिनल, और दूसरा जहाँ पे ये रैम लगती है स्लॉट के अंदर यानी। तो उसके बाद आपने क्या करना है कि इस रैम को आपने थिनर या पेट्रोल इस ब्रश के ऊपर लगाना है। ठीक है, सिर्फ हल्का सा बेशक डिप कर लें इसे, या इस पे 2-3 ड्रॉप पेट्रोल के फेंकने के बाद आपने इस चीज़ को साफ़ करना होता है, सिर्फ गोल्डन टर्मिनल को। बेशक आप इस सारी रैम को साफ़ कर लें। इसे साफ़ करने के बाद आपने इसे खुश्क होने के लिए रख देना। कहीं पे भी आप इसे रख सकते हैं, सेफ प्लेस के ऊपर। बाद में फिर इसी तरह सेम आपने दूसरी रैम निकालनी है, उसके भी गोल्डन टर्मिनल को साफ़ करना है। हो सके तो आपने इसे हेयर ड्रायर के साथ इसे साफ़ कर लेना है, खुश्क कर लेना है। उसके बाद उसे भी खुश्क होने के लिए रख दें। उसके बाद आपने बेशक इधर ड्रॉप फेंक लें जहाँ पे ये रैम्स लगनी है। होता क्या है बेसिकली, यहाँ पे इनके अंदर डस्ट आ जाती है, डस्ट की वजह से वो साफ़ नहीं होते, साफ़ ना होने की वजह से ये एरर दे जाते हैं। तो यहाँ पे आपने इसे साफ़ कर लेना है। अच्छे तरीके से साफ़ करने के बाद जब ये खुश्क हो जाए, खुश्क होने के बाद आपने इसे
और दोबारा रैम को वापस लगाना है। वापस लगाने के बाद आपने इसे सिस्टम को अपने को चला के देखना है तो वो चल जाएगा, लेकिन आपने इसे खुश्क होने देना है। खुश्क होने के बाद आपने सेम उसी तरह रैम्स को वापस लगाना है। थोड़ी देर के बाद ये थिनर उड़ जाएगा, या पेट्रोल है ये खुश्क हो जाता है, उड़ जाता है। उड़ने के बाद आपने ये यहाँ पे रैम्स लगानी है और सिस्टम ऑन बाद में करना है जब ये पेट्रोल खुश्क हो जाए। चूँकि अभी ये खुश्क नहीं हुआ, फिर भी मैं आप लोगों को रैम लगा के दिखा देता हूँ कि रैम लगाने के लिए आप अगर गलत रैम लगाएंगे तो ये इसके लॉक फिट नहीं बैठते, तो वो पुश करने के बाद ये साइड वाला जो लॉक है ये आगे नहीं आएगा। इसी तरह सेम ऑटोमेटिकली दूसरा लॉक भी आ गया, तो आपने इसे अगर खींचे तो ये ऊपर की तरफ नहीं उठती। इसका मतलब है कि रैम ठीक लगी है। वरना आपने क्या करना होता है कि देखना होता है, अगर इस तरह नहीं लगी तो आपने दूसरी तरीके के साथ ट्राई करनी है। ये वाला लॉक ये वाले लॉक के साथ आपने देखना होता है, फिर आपने लगानी है रैम। तो इस तरह आपका ये एक मसला तो मोस्टली रैम की वजह से ही होता है, बीप्स एरर जो देती हैं सिस्टम में। शॉप वाले भी यही काम करते हैं, वो इसे निकालते हैं, निकालने के बाद सिर्फ इस चीज़ को वॉश करते हैं, वॉश करने के बाद इसे रख देते हैं। ना आपने प्रोसेसर को खोलना है, ना आपने इसकी सेटिंग्स को छेड़ना है, और ना ही आपने इसका चेंज करना है। कोई चीज़ नहीं आपने इसकी छेड़नी, क्योंकि बाज़ औक़ात आप इसको छेड़ते हैं, सिस्टम की सेटिंग्स को आप छेड़ लेते हैं, आपके पास से प्रोसेसर फिट नहीं बैठता, आप पिन्स तोड़ लेते हैं अगर पिनों वाला हो। अगर पिन लेस है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप वो ख़राब कर लेते हो, तो फिर ये मसाइल सारे इसमें पैदा होते हैं। ज़्यादा मसला अगर आपका फिर भी इस रैम के साथ नहीं मसला हल हुआ, आपने क्या करना है कि अपने सिस्टम को धूप लगवानी है। हेयर ड्रायर के साथ पेट्रोल यहाँ फेंक लें, इसे निकाल सकते हैं आप। स्क्रू लगे हुए हैं, एक ये लगा हुआ है, एक ये लगा हुआ है, और भी इसमें स्क्रू लगे हुए हैं। यानी आप स्क्रू के साथ स्क्रू खोल लें और इसे निकालने के बाद आप इसे वॉश करें पेट्रोल के साथ, उसके बाद हेयर ड्रायर के साथ। वरना सुबह सूरज निकलता है जब, तो इसे धूप लगवाएं, अच्छी खासी धूप लगवाने के बाद आप इसे चलाएं, चल जाएगा। अगर फिर भी ये दोबारा मसला करे तो अगर आपके सिस्टम में 2 रैम्स हैं, 3 रैम्स हैं, एक एक करके आप उन्हें चेक करें। जैसे मैंने एक लगाई है, एक लगाने के बाद पावर ऑन करें। पावर ऑन करने के बाद आप चला के देखें, अगर मसला हल हो गया तो फिर ठीक है, वरना इस रैम को निकाल लें, फिर दूसरी लगाएं, फिर दूसरी पे चेक करें, अगर वो ठीक है तो फिर तीसरी उस पर चेक कर लें। अगर 2 इन्फेक्टेड हों, एक ठीक भी हो, तब भी सिस्टम चल जाता है, लेकिन उसकी प्रोग्रेस कम हो जाती है। 2 ठीक हों, एक रैम ख़राब हो, तब भी चल जाती है, मेमोरी शो करती है, लेकिन सिस्टम स्लो कर देती है। जो इन्फेक्टेड रैम होती है आप कोशिश करें उसे उतार लें। दूसरा साथ ही एक मसला आपको इसी में बताता चलूँ कि आप लोगों में से बाज़ लोगों के सिस्टम का टाइम एंड डेट ख़राब हो जाता है, तो रीस्टार्ट के ऊपर वो हर बार F1 प्रेस करने के लिए कहता है। उसका सिर्फ़ और सिर्फ यही सोल्यूशन है कि उनका ये जो सेल है ये ख़त्म हो जाता है, इसे आप रिप्लेस करें। रिप्लेस करने के लिए क्या है कि मार्केट से आप उन्हें कहें कि एक सिस्टम वाला सेल दे दें, तो वो आपको ये एक सेल दे देंगे। इसे निकाल लेना है। निकालने के लिए साइड पे छोटा सा बटन लगा हुआ है, टेस्टर या किसी भी चीज़ के साथ आपने इसे सपोर्ट करने है थोड़ी सी, और ये सेल निकल आएगा। आपने इसे रिप्लेस करना है, आपके जो सिस्टम है उसका टाइम एंड डेट कभी फिर ख़राब नहीं होगा। तो ये कुछ मसाइल होते हैं जिनकी वजह से बहुत से लोग परेशान भी होते हैं, गूगल करते हैं, और शॉप वाले अपने चार्जेस अलग लेते हैं। तो अब उम्मीद है आप लोगों को समझ आ गई होगी कि अगर आपके सिस्टम में प्रॉपर ऑन ना हो रहा हो, वीडियो केबल का एरर दे, चेक वीडियो केबल के है, VGA केबल का एरर के है, सिग्नल नहीं है यानी नो सिग्नल कहता है, या बीप्स का एरर दे, तो इसका मसला होता है। 5 बीप्स दे रहा हो अगर, आपने उसे काउंट करनी है। साउंड के लिए अलग एरर होता है, विदाउट साउंड के लिए अलग एरर होता है। प्रोसेसर का भी इसी तरह बीप्स के साथ एरर देता है, बीप्स वाला अलग एरर होता है। आप लोगों ने पहले कोशिश किया करें कि काउंट करें, काउंट करने के बाद इसे छेड़ें। और दोबारा बता रहा हूँ कि आपने सिस्टम की पावर अनप्लग करनी है, यानी सिस्टम बंद करके जो है आपने इसे खोलना है और ये रैम्स उतारनी है और लगानी है। अगर आप डायरेक्ट सिस्टम को लगाएंगे तो फिर आपका सिस्टम की जो रैम्स हैं ये बर्न हो सकती हैं, यहाँ पे आग लग जाती है और यहाँ पे आग लग जाती है, तो फिर आपका ये बोर्ड ही फारग हो जाना है, यानी ये स्लॉट आपकी पक्की ख़राब हो जानी है, और फिर ये 3 रह जाएंगी। अगर आपके सिस्टम में हैं ही 2 तो कोशिश करें, एहतियात करें, अपनी रैम को खुश करें। खुश करने के बाद में इसे लगाएं। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी, समझ भी आ गई होगी।
तो मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में। फ़िलहाल के लिए इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हाफिज़।